नमस्कार मी सुचिता कुलकर्णी मालेगाव येथे जागतिक मानवाधिकार सुरक्षा फेडरेशन मध्ये समाजसेवकांची नियुक्ती दिनांक एकोणतीस आठ दोन हजार चोवीस रोजी जागतिक मानवाधिकार सुरक्षा फेडरेशन मध्ये समाजसेवा करण्याची आवड असलेल्या पदाधिकारी यांची नियुक्ती करण्यात आली समाजसेवक शेख इब्राहिम शेख पप्पू भाजपाचे प्रदेश उपाध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्याक मोर्चा महाराष्ट्र राज्य हज समिती सदस्य यांची जागतिक मानवाधिकार सुरक्षा फेडरेशन मध्ये राष्ट्रीय संघटक पदी नियुक्ती करण्यात आली आहे त्यांच्या शिफारसीनुसार मालेगाव महानरमध्ये अठरा पदाधिकारी सदस्य यांचीही नियुक्ती करण्यात आली आहे मालेगाव येथे मोठ्या संख्येने पदाधिकारी असून त्यांच्या शिफारसीनुसार नवीन सदस्य यांची नियुक्ती करण्यात आली आहे नियुक्तीच्या वेळी उपस्थित जागतिक मानवाधिकार सुरक्षा फेडरेशनचे संस्थापक अध्यक्ष राजेंद्र आहेर महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष यशवंत शिरसाट उत्तर महाराष्ट्र दिव्यांग सेल अध्यक्ष विठ्ठल पवार उत्तर महाराष्ट्र संघटक नदराज सूर्यंशी नाशिक जिल्हा अध्यक्ष मुस्तफा सरदार व अनेक पदाधिकारी यांच्या हस्ते नवीन नियुक्तीपत्र देऊन सन्मान करण्यात आला या ठिकाणी मनोगत व्यक्त करताना जागतिक मानवाधिकार सुरक्षा फेडरेशनचे संस्थापक अध्यक्ष राजेंद्र आहेर यांनी आपले मनोगत व्यक्त करताना सांगितलं की सर्व जाती धर्म समभाव हिंदू मुस्लिम सिख इसाई हम है सब भाई भाई जागतिक मानवाधिकार सुरक्षा फेडरेशन ही एकमेव भारतभर पसरलेल्या सर्व समाजाच्या लोकांना घेऊन चालणारी एकमेव फेडरेशन असून अन्यायविरुद्ध सर्व समाजासाठी लढणारी फेडरेशन आहे असं सांगून त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त केलं यावेळी अनेक पदाधिकारी यांनीही आपली मनोगतं व्यक्त करून समाजामध्ये एकता निर्माण होईल असे महत्वाचे सांगितले आलेल्या मान्यवरांचे मालेगाव नगरीत जंगी स्वागत करण्यात आलं नियुक्ती देण्याचा कार्यक्रम मोठ्या उत्साहात संपन्न झाला तो अक्सर पदाधिकारी बन गए सदस्य बन गए जातीय मानवाधिकार फेडरेशन के अंदर एक तो मामूली फेडरेशन भी है फाड़ू फेडरेशन कलेक्शन करने वाले भ्रष्टाचार का फाड़ू फेडरेशन है और हमारे इस फेडरेशन के माननीय राजेंद्र आय साहब जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष है और हमारे महाराष्ट्र अध्यक्ष यशवंत सुलसार धाम का दाम उनको बोलेंगे हम लोग उनसे देखे

<laughs> आप सब बता रहे है। है तो मैं मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आज जिस तरह से पवार साहब ने बोले साहब ने जो बताया इसका कंटेंट क्या है जब बच्चा पैदा होता है उन्होंने तो से लेके आंदोलन तक कि इन्होंने जो मैसेज दिया बताया आपको और इन्होंने जो हमारे पवार साहब ने बताया कि इसका बीस रुपये करना चाहिए हमको आज हम यहाँ से बैठे शहर के हम जिम्मेदार हो गए क्योंकि मामूली डीलर की ऑर्डिस्ट बोलते पहले व्हाट्सएप हो रही है अगर बैंक से महाराज मालिक और शेर की हालत ये है कि वो हमारे लिए चलने के लिए सही नहीं है ना हमारे लिए बैठने सही है ना रास्ते सही है ना हमारे पास बिजली निदान सही है ना महापालिका का मामला सही है हर जगह कोई राशन चुकाने का मामला भी है और तो हॉस्पिटलों का मामला भी है लेकिन ये सबका मिशन एक है जाति अधिकार मकसा बेटे का तो आप लोग तो सोशल फील्ड में काम करते लेकिन हम कमजोर पड़ते अकेला आदमी तो ना अकेला चला वो ऐसे जब तक हमारे पास कोई पावर नहीं है पावर नहीं हम काम करना चाहते सोशल के अंदर काम करने की इच्छा है वो ऐसे कार्यकर्ता लोग जो है चाहते हैं लेकिन उनके पास ग्राउंड नहीं है लेकिन आप लोगों के मैं बोलता खुशी की बात एक ज्वाइन आप, आपके पास एक पावर आ गई जागती मोहन जी का पावर जो जा� आपको लेटर आप आज जो माले और शहर के अंदर जो ऐसे करप्टेड और भ्रष्टाशाली लोग हैं उनके ऊपर आप कार्रवाई कर सकते हैं आपने लेटर रहा है कि में गौर के फायदे के लिए आप काम कर सकते हैं अरे संगठन को शादी है खत्म नहीं करना है पौध ले भी हमें ऐसा नहीं कर पौध ले कि भैया नहीं अरे माइटी अधिकार लोगों को मानूच है काम करना है इंसानियत के लिए हमको काम करना है वो रोड पर चलते आज सबसे बहुत है वो भी नहीं

और आए था हमारे इसमें भी हमको फेडरेशन का इसका नाम लेकर जाना है हमारे साहब है मेहनत बहुत करते मुझे देखो नाशिकालू रहता हूँ बाकी हम लोग पदाधिकारी सही है लेकिन अब आप लोगों हमको सबको फेडरेशन को आगे बढ़ाना और मैं बोलता आप लोगों के आज फेडरेशन मुझे लगता है बहुत कम टाइम में आज हमारे पास लाखों पदाधिकारी के लाख नहीं लाखों में हमारे लोग पदाधिकारी प्रतिनिधी मुस्तफा सरदार मालेगाव ताज्या घडामोडी पाहण्यासाठी जागतिक न्यूज चॅनल ला सबस्क्राईब करा शेअर करा आणि बेल बेलायकन दाबायला विसरू नका जागतिक न्यूज चॅनल सोबत रहा अपडेट धन्यवाद